स्टूडेंट, मैं योगेश शुक्ला मैकेनिकल गुरु के थ्रू आपके लिए रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का अगला चैप्टर लेके आया हूँ, जिसमें है आपका रेफ्रिजरेशन इक्विपमेंट, मतलब रेफ्रिजरेशन में उपकरण कौन कौन से लगते हैं। तो उपकरण के नाम पे आप जानते हो कि बेसिकली क्या होता है। अगर हम टॉपिक पे सीधे आते हैं तो बेसिकली आपके रेफ्रिजरेशन इक्विपमेंट जो हैं वो कौन कौन से हैं। मेन इक्विपमेंट इसमें जो होता है वो होता है आपका कंप्रेशर। दूसरा इक्विपमेंट होता है आपका कंडेंसर। तीसरा होता है आपका इवेपोरेटर और चौथा होता है आपका एक्सपेंशन वॉल्व। ठीक है सर, ये चार उपकरण अगर आप इससे पहले की वीडियो आप देखो तो उसमें वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल हम लोग पढ़ चुके हैं, वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन साइकिल पढ़ चुके हैं, एयर रेफ्रिजरेशन साइकिल पढ़ चुके हैं और उसके बाद हम लोग नॉर्मल जो इंट्रोडक्शन था रेफ्रिजरेशन का वो चैप्टर कंप्लीट कर रखे हैं। उसके बाद आप लोगों का पीएस डायग्राम पे था कि आपके जो कंपाउंड रेफ्रिजरेशन होते हैं, कंपाउंड वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल है, उसका भी चैप्टर कंप्लीट कर रखा है। ये आपका नया चैप्टर है जिसमें आपको वही जो टॉपिक आप लोगों ने पढ़ रखा है, मतलब उसमें आप सभी में आपने यही देखा था कि मेन कंपोनेंट जो होते हैं रेफ्रिजरेशन के कौन कौन से होते हैं। कंप्रेशर, कंडेंसर, इवेपोरेटर और एक्सपेंशन वॉल्व। कंप्रेशर क्या करता है? कंप्रेस्ड करने का काम करता है। कंप्रेशर का मतलब आप अगर हिंदी में देखो तो हिंदी में क्या आप कंप्रेशर का मतलब होता है कि रेफ्रिजरेंट का भी चैप्टर हम लोग पढ़ रखे हैं। रेफ्रिजरेंट आपका क्या होता है कि हेलो हाइड्रोजन रेफ्रिजरेंट होते हैं और आपका कार्बनिक रेफ्रिजरेंट होते हैं। इस तरीके से करके सारे रेफ्रिजरेंट के बारे में भी हम लोग उसके क्वालिटी क्या क्या होती है कि वो क्या होना चाहिए, जहरीला नहीं होना चाहिए, ज्वलनशील नहीं होना चाहिए, उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है, जो उसका बॉइलिंग पॉइंट है वो आपका हाई होना चाहिए। इस तरीके से रेफ्रिजरेंट के मेन क्वालिटी थी जो हम लोग उस चैप्टर को भी कंप्लीट कर रखे हैं। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है कि कंप्रेसर, अगर हम सारे पार्ट को थोड़ा सा एक्सप्लेन करें तो कंप्रेसर बेसिकली क्या होता है कि जो रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस्ड करता है। कंप्रेस्ड करने का मतलब क्या है? कंप्रेसर का काम है कि जो रेफ्रिजरेंट क्या होता है? रेफ्रिजरेंट एक प्रकार का अवयव है जो कि रेफ्रिजरेशन में यूज होता है। मतलब ये एक रेफ्रिजरेंट क्या है? अवयव है। रेफ्रिजरेशन क्या है? प्रोसेस है, प्रक्रम है। तो रेफ्रिजरेंट क्या है? एक प्रकार का अवयव है जो कि रेफ्रिजरेशन में यूज होता है, उसको चीज़ों को ठंडा करने के लिए। ठीक है, तो ये आपका तो कंप्रेसर क्या करता है कि रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस्ड करने का काम करता है। कंप्रेस्ड करता है। कंप्रेसर क्या करता है? रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस्ड करता है। कंप्रेस्ड करने का मतलब क्या है? यहाँ पे क्या होगा? दाब बढ़ेगा और ताप बढ़ेगा। ठीक है सर। कंडेंसर क्या होता है? वैसे अगर देखा जाए तो इस चैप्टर में हर टॉपिक को आपको एक्सप्लेन करके पढ़ना है पूरा अच्छे से, उनकी कंप्रेसर आपका कैसे होता है, कैसे वर्क करता है, आपका उसके टाइप कौन कौन से होते हैं, कंडेंसर क्या होता है, कंडेंसर के टाइप कौन से होते हैं जिसको हम रेफ्रिजरेशन में यूज़ करते हैं, इवेपोरेटर क्या होता है और एक्सपेंशन वॉल्व क्या होती है, इनके टाइप क्या होते हैं। ठीक है, तो लेकिन अभी मैं एक एक लाइन उसका ओवरव्यू, एक तरीके से इंट्रोडक्शन दे दे रहा हूँ सारे उपकरण का। कंडेंसर क्या होता है? कंडेंसर क्या करता है? रेफ्रिजरेंट को फिर से वही, क्योंकि रेफ्रिजरेंट ही है जो कि अंदर घूम रहा है तो उसी पे सारा प्रक्रम होगा। तो कंडेंसर क्या करता है कि रेफ्रिजरेंट को कंडेंस करने का काम करेगा। कंडेंस करता है। कंडेंस करने का मतलब क्या होता है कि ये मतलब कंडेंसर
अवस्था परिवर्तन करता है, अवस्था परिवर्तन का काम करता है। ठीक, अवस्था परिवर्तन का काम करने का मतलब क्या है, अगर और देखें तो वेपर से लिक्विड में परिवर्तित करने का काम करता है। ठीक सर। अब इवेपरेटर आ गया। इवेपरेटर क्या होता है? इवेपरेटर क्या करता है कि रेफ्रिजरेंट को इवेपोरेट करने का काम करता है। इवेपोरेट मतलब यहां पे क्या होता है, इवेपरेटर कहाँ लगा होता है? एकदम लास्ट में लगा होता है, जहां पे रेफ्रिजरेंट जो है पहले कंप्रेस्ड होता है, कंडेंस होता है, उसके बाद एक्सपेंशन वॉल्व में आता है, फिर आपका इवेपरेटर में आता है। इवेपरेटर में आने के बाद ये जब बाहर निकलता है तो ये चीज़ों को ठंडा करता है। चीज़ों को ठंडा कैसे करता है? वहाँ पे जब पड़ता है उन चीज़ों के ऊपर, जब इवेपरेट होता है तो उनकी ऊष्मा को अवशोषित करता है, जिसकी वजह से ये वो चीज़ें आपकी क्या होती हैं, ठंडी होने लगती हैं। तो बेसिकली क्या है, इवेपरेटर में क्या होता है, ऊष्मा का अवशोषण होता है। ठीक, अब आइए एक्सपेंशन वॉल्व। एक्सपेंशन वॉल्व क्या करता है? रेफ्रिजरेंट को एक्सपैंड करने का काम करता है। एक्सपैंड करता है मतलब यहां पे क्या होता है, दाब भी घटता है और ताप भी घटता है। ठीक, तो ये आपकी क्या है, जनरल एक तरीके का इंट्रोडक्शन है एक लाइन का, कि कंप्रेसर क्या करता है, रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस्ड करता है और दाब और ताप यहाँ पे बढ़ता है। कंडेंसर क्या करता है, रेफ्रिजरेंट को कंडेंस करता है, मतलब यहाँ पे क्या होता है, ताप में परिवर्तन नहीं होता, बस केवल उसकी अवस्था को परिवर्तित किया जाता है। अवस्था परिवर्तित करने के चक्कर में क्या होता है कि अब उस अवस्था परिवर्तित होगी तो उस चक्कर में क्या होगा, ऊष्मा कहीं ना कहीं यूज होगी। तो ऊष्मा कहीं आपकी क्या होती है कि उसको अवस्था में परिवर्तन करने के काम में आ जाती है, जो उसका टेम्परेचर होता है उसको, वो जो है उसकी अवस्था में परिवर्तन करने का काम करती है कंडेंसर में, कंडेंस प्रोसेस के थ्रू। इवेपरेटर क्या करता है, चीज़ों को इवेपरेट करता है, और एक्सपेंशन वॉल्व चीज़ों को एक्सपेंड करता है। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये रेफ्रिजरेंट को ठंडा करता है, एक्सपेंशन वॉल्व। और ये क्या करता है, एक काम और है इसका इम्पॉर्टेंट काम एक्सपेंशन वॉल्व का, कि ये कंट्रोल वे में, मतलब नियत वे में, कंट्रोल वे में, या कह सकते हो नियत तरीके से इवेपोरेटर में भेजता है। ठीक है, तो जैसे अगर आपसे एक लाइन में कोई पूछे कि एक्सपेंशन वॉल्व क्या करता है, तो ये रेफ्रिजरेंट को ठंडा भी करता है और कंट्रोल वे में, मतलब नियत तरीके से जितना अमाउंट की ज़रूरत है उतने अमाउंट वहाँ से लेके इवेपोरेटर में भेज देता है और वहाँ पे जाके चीज़ें ठंडी हो जाती है। ठीक, तो पहला टॉपिक इस हिसाब से अगर देखा जाए तो हम लोगों को क्या पढ़ना है, कंप्रेसर। कंप्रेसर हम लोगों को पढ़ना है कि कंप्रेसर कैसे कैसे वर्क करता है, और कंप्रेसर में आपकी कौन कौन सी चीज़ें हैं, जो मेन पार्ट्स कौन कौन से हैं और उसके टाइप कौन कौन से हैं। ठीक, तो कंप्रेसर क्या कह सकते हैं हम इसको, मैंने एक तरीके से आप ये मान के चलिए कि ये रेफ्रिजरेंट का हार्ट होता है। क्या होता है सर, रेफ्रिजरेशन प्रक्रम का हार्ट होता है। जैसे हार्ट क्यों कहा गया, क्योंकि क्या होता है कि अगर आपकी बॉडी में हार्ट काम करना बंद कर दे, ठीक, हृदय जो है, हार्ट जिसको आप इंग्लिश में कहते हो,
हार्ट काम करना बंद कर दे तो आपकी बॉडी रुक जाएगी, मतलब आप खत्म। वैसे ही कंप्रेशर, अगर कंप्रेशर रेफ्रिजरेशन में न लगाया जाए तो एक तरीके से क्या होगा कि आपका रेफ्रिजरेशन प्रक्रम कंप्लीट होगा ही नहीं। चीज़ें, आपका जो रेफ्रिजरेंट है वो ठंडा होगा ही नहीं और चीज़ें आपकी उसके थ्रू ठंडी नहीं हो सकती हैं। तो एक तरीके से ये देखा जाए कि कंप्रेसर अगर आपके रेफ्रिजरेशन प्रक्रम में नहीं लगाया जाता है तो वो क्या हो जाता है कि वो प्रक्रम किसी काम का नहीं होता। तो एक तरीके से इसको हम इस रेफ्रिजरेशन प्रक्रम का हर्ट मानते हैं। ठीक है, अब इसमें बेसिकली होता क्या है, इसका मेन कार्य क्या होता है कि निम्न ताप और दाब के, देखिए निम्न ताप और दाब के रेफ्रिजरेंट को किसमें परिवर्तित करता है? उच्च ताप और दाब में। ठीक, मतलब लो प्रेशर और टेम्परेचर को रेफ्रिजरेंट किस में, लो प्रेशर एंड टेम्परेचर वाले रेफ्रिजरेंट को कंप्रेसर क्या करता है, हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर में बदलता है और बदल करके इसको किस में भेजता है, इसको बदलने के बाद, इसको चेंज करने के बाद ये किस में भेजता है, कंडेंसर में। ठीक, यही कंप्रेसर का प्रोसेस। अब कंप्रेसर के प्रोसेस के बाद अगर इसका हम एक थोड़ा सा डायग्राम देखें कि एक ब्लॉक डायग्राम जिसको आप कह रहे हो, तो कंप्रेसर का अगर हम लोग ब्लॉक डायग्राम बनाएं तो कुछ इस तरीके से बनता है, आप देख लीजिए। बेसिकली क्या होता है कि कंप्रेसर में एक होता है प्राइम मूवर, ठीक है सर। अब क्या हो गया कि सोर्स है, सोर्स से हीट, सोर्स से आपका गया मतलब सोर्स क्या है आपका, रेफ्रिजरेंट। ठीक, वहां से आपने क्या किया, हीट को लिया। हीट जो है वो आपकी पहुंची प्राइम मूवर में। प्राइम मूवर क्या किया कि फिर उसको दबाया और हीट को रिजेक्ट। और प्राइम मूवर ने क्या किया, काम किया, कुछ ना कुछ काम करेगा। ठीक, रेफ्रिजरेंट मतलब सोर्स आपका क्या है, रेफ्रिजरेंट है। रेफ्रिजरेंट को लिया, उससे कुछ हीट लेके आपका प्राइम मूवर क्या किया, काम करना शुरू किया, करेगा कुछ ना कुछ, तो वहां से हीट निकलेगी जो कि बाहर निकली और वो जो काम किया वो आपका वर्क डन हो गया। वर्क डन होने के बाद वो क्या होता है, कंप्रेस्ड होता है। मतलब एक तरीके से आप कंप्रेसर लिख दीजिए, यहाँ पे कंप्रेस्ड होता है। ठीक, कंप्रेस्ड होने का मतलब क्या है कि मतलब यहाँ पे कंप्रेसर में पहुंचा काम होने के बाद, मतलब यहाँ से आपका सोर्स से आपकी हीट गई जो कि प्राइम मूवर से होते हुए कुछ काम हुआ जिसकी वजह से कंप्रेसर में पहुंचा। कंप्रेसर में आपका क्या होगा, लो प्रेशर रेफ्रिजरेंट, जिसको मैंने बताया कि कम दाब के आपके जो रेफ्रिजरेंट होते हैं वो घुसता है कंप्रेसर में। और जब घुसने के बाद जब वो निकलता है कंप्रेसर से तो कैसा निकलेगा, कंप्रेस्ड रेफ्रिजरेंट। कंप्रेस्ड मतलब यहां पे क्या होगा, लो प्रेशर था, यहां पे हाई प्रेशर। ठीक है सर, तो ये इसका क्या है, आपका ब्लॉक डायग्राम है एक तरीके से कंप्रेसर का। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है बेसिकली कि आपका कंप्रेसर जो आपका पूरा बना हुआ है उसमें एक प्राइम मूवर लगा होता है जो कि कुछ काम करता है, उसको सक करने का काम करता है। वो पीछे आया,
पीछे आया, हीट रिजेक्ट हुई और यहाँ से जो है रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर में घुस गया। घुसने के बाद फिर प्राइम मूवर आगे की तरफ दबाता है, जिसकी वजह से वो कंप्रेस्ड होता है। कंप्रेस्ड होने के बाद आगे बाहर निकलता है। तो ये एक आपका छोटा सा ब्लॉक डायग्राम है कि किस तरीके से आपका कंप्रेसर काम करता है। अब इसमें देखिए कुछ इम्पॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं जिसको आपको कंप्रेसर पढ़ते वक्त पता ही होनी चाहिए। कौन कौन से मेन कंप्रेसर से रिलेटेड डेफिनेशंस हैं उसको देख लीजिए। पहला होता है आपका सक्शन प्रेशर। जिसे सक्शन प्रेशर का मतलब क्या है, जिस प्रेशर पे सक किया जाता है रेफ्रिजरेंट, जिसे आप कह सकते हो चूसण दाब। ठीक है सर। तो वो क्या होता है, ये क्या होता है, एक निरपेक्ष मतलब एब्सोल्यूट प्रेशर होता है जिस पर रेफ्रिजरेटर संपीडक में प्रवेश करता है। मतलब वह प्रेशर, वह दाब जिस पर रेफ्रिजरेंट, देखिए ये छोटी छोटी इस डेफिनेशन है लेकिन ये पूछी जाती हैं, ध्यान रखिएगा। इस चैप्टर में यही सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो पूछी जाती हैं आपसे, एक एक नंबर, दो नंबर में। सक्शन प्रेशर क्या होता है, वह दाब जिस पर रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर में प्रवेश करता है। ठीक है सर, ये हो गया आपका सक्शन प्रेशर, कि वह दाब जिस पर रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर में प्रवेश करता है। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम सक्शन प्रेशर कहते हैं। ठीक, वो आपका सक्शन प्रेशर या चूसण दाब कहलाता है। दूसरा देख लीजिए, विसर्जन प्रेशर। विसर्जन कब होता है, जब चीज़ों को हम बाहर निकालते हैं। जैसे आपका विसर्जन हम कब करते हैं कि जब चीज़ें आपकी निकल के बाहर जाती हैं तो उसको हम कहते हैं विसर्जन प्रेशर। ठीक, या आप इंग्लिश में कह सकते हो डिस्चार्ज प्रेशर या विसर्जन दाब। ठीक है सर, डिस्चार्ज प्रेशर या फिर विसर्जन दाब। ये क्या होता है, ये वो दाब है जिस पर वह दाब जिस पर रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर से बाहर निकलता है। ठीक है, वह दाब जिस पर रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर से बाहर निकलता है। ठीक, ये दोनों प्रेशर हो गए आपके। एक तो हो गया आपका सक्शन प्रेशर, जो जिस पर आपका रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर के अंदर आएगा, और डिस्चार्ज जिस पे कंप्रेसर से बाहर जाएगा, वह दाब। अब देखिए, इन्हीं दोनों के अनुपात से एक और डेफिनेशन बनती है जिसको आप तीसरे नंबर पे देख लीजिए। इन्हीं दोनों दाबों के अनुपात को हम क्या कहते हैं, संपीडक अनुपात या दाब अनुपात। संपीडक अनुपात या दाब अनुपात। ठीक है सर, संपीडक अनुपात या दाब अनुपात, इसको इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, कंप्रेशन रेशियो। कंप्रेशन रेशियो। ठीक है सर, ये बेसिकली क्या होता है कि ये जो डिस्चार्ज दाब और जो ये सक्शन दाब है, इन दोनों के अनुपात को ही हम क्या कहते हैं,
दाब रेशियो या संपीडक रेशियो। ठीक है, तो इसको लिख लीजिए। अगर कि संपीडक अनुपात क्या होता है? विसर्जन अनुपात, विसर्जन दाब और चूषण दाब के अनुपात को क्या कहते हैं सर? संपीडक अनुपात। संपीडक अनुपात कहते हैं। क्वेश्चन में अधिकतर आपसे यही पूछा जाता है कि कंप्रेशन रेशियो बताइए। इंग्लिश में भी नाम याद रखिएगा, इसका ज़्यादा फेमस नाम यही है, कंप्रेशन रेशियो बताइए। संपीडक अनुपात जिसे हिंदी में कहते हैं दाब अनुपात। तो ये बेसिकली क्या होगा? इसका बटे ए, मतलब डिस्चार्ज प्रेशर डिवाइडेड बाय सक्शन प्रेशर इज नोन एज कंप्रेशन रेशियो। अगली डेफिनेशन पे आते हैं। अगली डेफिनेशन आपकी क्या होती है? चूषण आयतन, सक्शन वॉल्यूम। चूषण आयतन जिसको आप कहते हो सक्शन वॉल्यूम। ठीक है सर। चूषण अनुपात मतलब जिसे चूषण आयतन क्या होता है कि संपीडक द्वारा, संपीडक जो कंप्रेसर है उसके द्वारा जो चूषण स्ट्रोक के दौरान जो रेफ्रिजरेंट का वॉल्यूम होता है, मतलब जो भी वॉल्यूम, मतलब जब आप, मैं जैसे मान लीजिए क्या होता है बेसिकली कि ये आपका एक टाइप का कंप्रेसर है, इसमें आपका क्या होता है कि एक प्राइम मूवर लगा होता है। ठीक है, प्राइम मूवर आपका जब ऊपर जाता है तो यहाँ पे रेफ्रिजरेंट इसमें घुसेगा। जब रेफ्रिजरेंट यहाँ पे घुसेगा तो इसके ऊपर जाने की वजह से जो जितना रेफ्रिजरेंट, मतलब रेफ्रिजरेंट का जो वॉल्यूम चूषण के टाइम पे, सक्शन के टाइम पे होता है, वही आपका क्या कहलाता है? चूषण आयतन या सक्शन वॉल्यूम। ये समझ में आ गया होगा। मतलब क्या है कि सक्शन के टाइम पे, चूषण के टाइम पे जितना रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर के अंदर होता है उसके वॉल्यूम को हम क्या कहते हैं? सक्शन वॉल्यूम या चूषण वॉल्यूम। क्लियर है सर? अगली डेफिनेशन देख लीजिए। अगली डेफिनेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। स्वेप्ट वॉल्यूम, स्वेप्ट आयतन या इसे हम कहते हैं स्वेप्ट वॉल्यूम। ठीक है सर। स्वेप्ट वॉल्यूम ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। स्वेप्ट वॉल्यूम क्या होता है? स्वेप्ट वॉल्यूम बेसिकली क्या होता है? देखिए, कंप्रेसर है तो कंप्रेसर में पिस्टन होगा, तभी उसमें कहा गया है कि मतलब एक तरीके से ये क्या होता है, इस तरीके से काम करता है। देखिए इसमें जो है ये होता है आपका पिस्टन। ठीक, ये पिस्टन जब नीचे आता है, ठीक, जब ये नीचे आएगा तो यहाँ पे आपका क्या होगा? रेफ्रिजरेंट घुसेंगे। ठीक, रेफ्रिजरेंट घुसेंगे इसमें। जब रेफ्रिजरेंट घुसेंगे तो यहाँ पे जितना वॉल्यूम का रेफ्रिजरेंट घुस जाएगा उसको हम क्या कहेंगे? सक्शन वॉल्यूम कहेंगे। अब बेसिकली क्या होगा? ये जब पिस्टन आपका नीचे आता है तो ये आपका यहाँ पे आएगा। ठीक है ना? लेकिन एक चीज़ और होती है, आपको पता होना चाहिए कि कोई भी पिस्टन जब होगा, जब वो आपका नीचे जाता है या ऊपर आता है, तो कभी ये जो उसकी बाउंड्री वॉल होती है, मतलब ये जो इसकी बाउंड्री वॉल है, बाहरी सतह है, पिस्टन अगर आएगा तो इस पे नहीं लड़ेगा। ये जो बाहरी वॉल है यहाँ पे भी इसमें गैप होता है, और जब नीचे आता है तो यहाँ पे भी गैप होता है, और जब कंप्रेस्ड करता है तो यहाँ एकदम ऊपर वाला जो टॉप होता है उससे भी थोड़ा सा गैप होता है। जो क्यों गैप होता है, यहाँ पे गैप क्यों रखते हैं? चाहे तो और थोड़ा मतलब इतना 0.5 बहुत छोटा सा गैप होता है। ये गैप इसलिए रखा जाता है, इस गैप को हम क्या कहते हैं? क्लियरेंस। ये ध्यान रखिएगा, क्या कहते हैं सर? क्लियरेंस।
ये आप एसआई इंजन जब पढ़ोगे तो उसमें जो पिस्टन पढ़ोगे उसमें भी क्लियरेंस, मतलब पिस्टन आपका कहीं आएगा तो उसमें क्लियरेंस हमें रखना जरूरी है। क्लियरेंस रखने से क्या होगा कि दीवार आपकी खराब नहीं होगी, पिस्टन आपका खराब नहीं होगा और ये इसकी लाइफ बढ़ी रहेगी। तो यहाँ पे हम क्लियरेंस रखते हैं। क्लियरेंस क्या होता है, जो बाहरी सतह होती है और पिस्टन के बीच का जो गैप होता है उसी को हम क्या कहते हैं, क्लियरेंस कहते हैं। ठीक है, अब देखिए स्वेप्ट वॉल्यूम होता क्या है। नीचे जो देखिए इसमें जो भी पिस्टन होता है, पिस्टन आपको एक बड़ा डायग्राम मैं बना दे रहा हूँ। पिस्टन या यहीं पे आप देख लीजिए, पिस्टन जब नीचे आएगा तो मैंने बताया आपको कि ये जो बाहरी वाली दीवार है इससे आपका गैप रहेगा कुछ ना कुछ। जो ये गैप होता है जब ये नीचे आता है तो इसको हम कहते हैं BDC, BDC। और जब ऊपर आता है तो इसको हम कहते हैं TDC। TDC क्या होता है कि पिस्टन कवर के अंदर, मतलब उस शेल के अंदर जिसके अंदर पिस्टन घूम रहा है, पिस्टन उसके अंदर जितना ऊपर जा सकता है उसको हम कहते हैं TDC। इसका फुल फॉर्म है टॉप डेड सेंटर, टॉप डेड सेंटर। ठीक, मतलब जहां तक मैक्सिमम ऊपर जहां तक पिस्टन आ सकता है वो आपका क्या होता है, TDC। और जितना पिस्टन नीचे जा सकता है, जितना मैक्सिमम नीचे जा सकता है उसको हम कहते हैं BDC, बॉटम डेड सेंटर। ठीक, तो ये TDC BDC ध्यान रखिएगा कि पिस्टन जितना ऊपर जा सकता है उसको हम कहते हैं TDC और जितना मैक्सिमम नीचे आ सकता है उसको कहते हैं BDC। और TDC और ऊपरी सतह के बीच या BDC और निचली सतह के बीच में थोड़ा सा गैप होता है जिसको हम क्या कहते हैं, क्लियरेंस। बहुत माइन्यूट गैप होता है जिसकी वजह से पिस्टन उस शेल में, जिस शेल में घूम रहा है उससे, उसकी दीवार से ना भिड़े। ठीक, तो पिस्टन क्या करता है, अपने एक तरीके से हम कह सकते हैं कि TDC और BDC के बीच घूमता है। तो पिस्टन का TDC और BDC के बीच का जो आयतन होता है उसी को हम क्या कहते हैं, स्वेप्ट आयतन। मतलब वॉल्यूम बिटवीन TDC एंड BDC इज नोन एज स्वेप्ट वॉल्यूम। मतलब ये क्या होगा, स्वेप्ट वॉल्यूम क्या कह सकते हैं, TDC से BDC तक का आयतन क्या कहलाता है सर, स्वेप्ट आयतन कहलाता है। ठीक, अब इसमें स्वेप्ट आयतन कहलाता है या इसको कहते हैं स्ट्रोक आयतन कह सकते हैं। इसका जो फॉर्मूला है आपका हर पिस्टन के लिए, आपका स्वेप्ट वॉल्यूम का एक फॉर्मूला है जिसको VS से दिखाते हैं, S फॉर स्वेप्ट, π/4 d²L। ये ध्यान रखिएगा, स्वेप्ट वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, π/4 d²L। जहां पे D क्या चीज है, सिलेंडर का व्यास, सिलेंडर का व्यास, व्यास मतलब डायमीटर। L क्या है, सिलेंडर की लंबाई। ठीक है सर, सिलेंडर क्या है, ये जिसके अंदर पिस्टन घूमता है। भाई एक सिलेंडर होता है जिसके अंदर वो पिस्टन घूम रहा होता है। अब मैंने बताया कि जितना पिस्टन, ये वाला पिस्टन जितना ऊपर जाता है उसको हम कहते हैं TDC, जितना नीचे आता है उसको कहते हैं BDC। और TDC और उस सिलेंडर के बीच में थोड़ा सा गैप होता है, या BDC और उस सिलेंडर के निचली सतह के बीच में थोड़ा गैप होता है, उसको हम क्या कहते हैं, क्लियरेंस कहते हैं। और इस TDC और इस BDC के बीच में जो आयतन होता है उसको हम कहते हैं स्वेप्ट आयतन। और स्वेप्ट आयतन निकालते कैसे हैं, π/4 d²L, जहां पे D क्या है, सिलेंडर का व्यास, और L क्या है, सिलेंडर की लंबाई। ठीक है सर, ये हो गया आपका क्लियरेंस वॉल्यूम, स्वेप्ट वॉल्यूम। अगला हम लोग आते हैं, अगली डेफिनेशन है इसमें। देखिए इसमें ये छोटी छोटी डेफिनेशन है लेकिन जरूर पूछी जाती है, इसलिए जरूर ध्यान रखिएगा। अगला आपका है क्लियरेंस गुणांक। ठीक,
क्लियरेंस गुणांक, या इसे हम कह सकते हैं क्लियरेंस CLEARENCE, क्लियरेंस फैक्टर। ठीक है सर, क्लियरेंस फैक्टर या क्लियरेंस गुणांक, ये क्या होता है बेसिकली? अब देखिए हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा। क्लियरेंस वॉल्यूम मतलब जो आपका उसके बीच का गैप होता है, उसमें जो जगह होती है उसके कारण जो आयतन होता है वो क्लियरेंस आयतन कहलाता है। स्वेप्ट आयतन मैंने आपको बता दिया। तो क्लियरेंस गुणांक कैसे निकलता है? क्लियरेंस गुणांक को C से दिखाते हैं। ये होता है आपका V∑C अपॉन V∑S, ये निकालते हैं। गुणांक है तो मतलब इसका आयतन होगा ही नहीं कुछ, अरे इसका मात्रक कुछ होगा ही नहीं, तो ये गुणांक बराबर होता है V∑C अपॉन V∑S। C क्या है भैया? क्लियरेंस आयतन, क्लियरेंस आयतन बटे स्वेप्ट आयतन। ठीक, ये होता है आपका क्लियरेंस गुणांक। ठीक है सर, तो ये आपका क्या हो गया। अब एक और आपकी बची जिसको डेफिनेशन, जिसको आप कहते हो आयतनिक क्षमता या वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। आयतनिक क्षमता या वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। ठीक, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है? ये इसका फॉर्मूला होता है, नीटा से दिखाते हैं दक्षता को, ये हमेशा आपको पता होना चाहिए। V∑सक्शन डिवाइडेड बाई V∑स्वेप्ट, मतलब चूषण आयतन, ये चूषण आयतन अभी मैंने आपको बताया, डिवाइडेड बाई स्वेप्ट आयतन, स्वेप्ट आयतन। ठीक, स्वेप्ट आयतन भी आपको बता दिया था पीछे, और सक्शन वॉल्यूम भी बता दिया था कि भैया जब प्राइम मूवर आपका घूमता है उस टाइम आपका जो जितना रेफ्रिजरेंट आपके कंप्रेसर में आ सकता है उसके आयतन को हम क्या कहते हैं? चूषण आयतन कहते हैं, सक्शन वॉल्यूम कहते हैं। ठीक है सर, ये इतनी डेफिनेशन है जिसको आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इतना ये आपसे एक एक नंबर, दो दो नंबर में पूछे जाते हैं। ठीक है, ये कंप्रेसर में डेफिनेशन हो गई। अब इसके बाद अगर इसमें देखिए इम्पोर्टेंट आपका है सक्शन वॉल्यूम है, और आपका स्वेप्ट वॉल्यूम है, और आपका कंप्रेशन रेशियो है, और उसके बाद आपकी आयतनिक वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी है। ये सारे आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इन पे ज़रूर इनको डेफिनेशन याद रखिएगा। अगला टॉपिक आते हैं हम लोग। अगला टॉपिक के नाम हम लोग देखते हैं कि कंप्रेसर को किस तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं, वर्गीकृत कर सकते हैं। उनके मतलब टाइप किस हिसाब से हम करते हैं, टाइप किस हिसाब से हम पढ़ते हैं। बेसिकली क्या है कि जो ये आपका कंप्रेसर है, कंप्रेसर को उसकी विधि के आधार पर, मतलब कंप्रेशन मेथड के आधार पर हम क्या करते हैं, 3 भाग में कंप्रेशन किस किस तरीके से कर रहा है। मतलब एक तरीके से आप लिख सकते हो यहाँ पे कि कंप्रेसर का वर्गीकरण, कैटेगराइजेशन ऑफ कंप्रेसर। तो पहला कैटेगराइजेशन है इसका कि कंप्रेशन विधि के आधार पर, कंप्रेशन विधि के आधार पर, कंप्रेशन विधि के आधार। तो कंप्रेशन विधि 3 तरीके से होती है। पहला होता है आपका
ए है आपका रेसिप्रोकेटिंग। रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर को हम हिंदी में कहते हैं पश्चाग्र। पश्चाग्र कंप्रेसर। ठीक है सर। दूसरा है आपका विधि के आधार पर रोटेटरी कंप्रेसर। रोटेटरी कंप्रेसर जिसको आप कहते हो घुमाऊ कंप्रेसर। अगला आपका क्या है? सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर। सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर जिसे आप कहते हो अपकेंद्रीय संपीडक। संपीडक या फिर कंप्रेसर ही पढ़िए, कंप्रेसर। ठीक है सर। ये तीन क्या होती है, उसकी विधि होती है। तीन तरीके से उसमें कंप्रेशन होता है। एक होता है आपका रेसिप्रोकेटिंग तरीके से, एक होता है रोटेटरी तरीके से, एक होता है सेंट्रीफ्यूगल का तरीके से। सेंट्रीफ्यूगल का आपको ज़्यादातर एग्जांपल आपको मिल जाएगा, जो आपके कोल्ड स्टोरेज होते हैं उसमें जो कंप्रेसर होते हैं वो सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर होते हैं। रोटेटरी कंप्रेसर ज़्यादातर आपके एसी में लगा होता है, और रेसिप्रोकेटिंग आपके और भी जो बड़े प्लांट होते हैं वहाँ पे लगाए जाते हैं। ठीक है, तो ये आपके तीन हो गए इसके, और यही तीन वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके कंप्रेशन के टाइप में। यही कंप्रेशन का टाइप भी है, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, रोटेटरी कंप्रेसर और सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर। यही तीन मेन इंपॉर्टेंट है। बाकी और कैटेगराइज भी इस कंप्रेसर को किया गया है। जैसे आपको कंप्रेसर को कैटेगराइज किया गया है उसकी स्ट्रोक की संख्या के आधार पर। कंप्रेसर में क्योंकि पिस्टन होगा तो पक्का उसमें जो है जो पिस्टन घूमता है उसको हम स्ट्रोक कहते हैं। तो स्ट्रोक की संख्या के आधार पर भी इसको कैटेगराइज करते हैं कंप्रेसर को। स्ट्रोक की संख्या के आधार पर। ठीक, स्ट्रोक की संख्या के आधार पर हम किस तरीके से करते हैं? आपका पहला होता है एकल क्रिया और द्विक्रिया, दो ही होते हैं आपके इसमें। ये आपका दूसरा हो गया। ए है आपका एकल क्रिया, एकल क्रिया, और बी दूसरा है द्विक्रिया। ठीक है, एकल क्रिया आपका मतलब हो गया कि आपका सिंगल एक्टिंग कंप्रेसर। सिंगल एक्टिंग कंप्रेसर, और दूसरा है आपका डबल एक्टिंग कंप्रेसर। ठीक है सर। ये स्ट्रोक की संख्या क्या, कितना स्ट्रोक एक टाइम पे ले रहा है, इसका इस बेसिस पे कंप्रेसर को हम क्या कहते हैं, कैटेगराइज करते हैं। अगला किस आधार पे हम कर सकते हैं कि अगला है आपका संपीड़न चरणों की संख्या के आधार पर, मतलब स्टेज ऑफ कंप्रेसर। मतलब जैसे कि कहीं कहीं पे हमें क्या होता है, हम दो दो कंप्रेसर लगाते हैं। जैसे कंपाउंड कंप्रेसर, कंपाउंड रेफ्रिजरेशन सिस्टम में पढ़ा था आपने, तो उसमें क्या होता है कि आप दो लगाते हो या दो से अधिक लगाते हो, तो संपीड़न चरणों के आधार पर के आधार पर पहला इसमें क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा सिंगल स्टेज कंप्रेसर,
और दूसरा हो जाएगा मल्टी स्टेज। कंप्रेसर, ठीक है सर। ये आपके 3 तरीके से कैटेगराइजेशन हो गया आपका कंप्रेसर का। एक हो गया आपका कंप्रेसर के आपके विधि के आधार पर, जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, जिसके बारे में आगे हम लोगों को पढ़ना है, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, रोटेटरी कंप्रेसर, सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर। और फिर उसके बाद स्ट्रोक की संख्या के आधार पर आपको कैटेगराइज करते हो 2 तरीके से, एकल क्रिया कंप्रेसर और द्विक्रिया कंप्रेसर, मतलब पिस्टन कितनी बार ऊपर नीचे हो रहा है। उसके बाद आपका है संपीड़न के चरणों के आधार पर कि कितनी बार आप उसे मतलब कितने कंप्रेसर उसमें लगाते हो। एक आप ये भी कर सकते हो कि उसमें जो है सिंगल स्टेज लगाओ, एक कंप्रेसर लगाओ, या फिर 2 से 1 से अधिक 2 लगा रहे हो या 3 लगा रहे हो, जिस हिसाब से हमने पढ़ा था। किसमें आप लोगों ने पढ़ा था? कंपाउंड कंप्रेशर रेफ्रिजरेशन साइकिल में, ठीक है। तो आगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि जो ये आपका होता है रेफ्रिजरेशन के टाइप, मतलब रेफ्रिजरेशन के टाइप जो मेन इंपॉर्टेंट मैंने बताया कि रेसिप्रोकेटिंग, रोटेटरी और सेंट्रीफ्यूगल, उन तीनों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि वो कैसे कैसे वर्क करते हैं और उनकी क्रिया विधि क्या है, ठीक है सर। थैंक यू सो मच। ये वीडियो यहीं पे क्लोज करते हैं क्योंकि वैसे भी काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है। अगले वीडियो में हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे, कंप्रेसर के टाइप के बारे में। तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और वो लगता है आप लोग भूल जाते हो, लेकिन उसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए। और कमेंट में ये भी जरूरी है कि आप लिखिए कि आपको किस तरीके की वीडियो लगी, वीडियो कैसी लगी।